नमस्कार, गुड आफ्टरनून एवरीवन। और मैं यासिर इरकान, अस्लीपीज वेलनेस का डायरेक्ट सेलर, एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही शानदार रिजल्ट लेकर आप सभी के बीच में आ चुका हूँ। क्या रिजल्ट है, उस रिजल्ट के साथ मैं आपको पूरा रूबरू कराऊंगा। आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। और लगभग 3 से 4 रिजल्ट है जो आज हमने अस्लीपीज वेलनेस के प्रोडक्ट के माध्यम से लिए। तो सर, क्या नाम है आपका? पहले मदन लाल जी। सर, कहाँ से रहने वाले हैं आप? कलसिया, यानी कि नौशहरा, जम्मू कश्मीर के रहने वाले। सर, आपको क्या क्या दिक्कत चल रही थी? मेरे को सांस की प्रॉब्लम थी। अच्छा। चल नहीं सकता था। अच्छा। बिल्कुल इनको दवाइयाँ बहुत खाई, कुछ मेरे को फर्क नहीं पड़ा, मगर आपका ये दवाई खाने से मेरे को फर्क पड़ा है। दूसरा गल है कि भूख नहीं लगती थी, खाना। अच्छा, लीवर की प्रॉब्लम थी? लीवर की प्रॉब्लम ठीक हो गया। शुगर की प्रॉब्लम भी थी सर को? वो भी ठीक हो गया। बाकी गल है, नींद नहीं आती थी, वो भी बिल्कुल ठीक ठाक नींद आने लगी जी। चलना फिरना मेरा हर चीज फिट ठाक जी। एलर्जी की प्रॉब्लम भी? एलर्जी भी ठीक हो। तो ये जितने भी 5 से 6 जो प्रॉब्लम चल रही थी आपकी, कितने सालों से चल रही थी? ये बहुत पुराना साल है, कम से कम 10 साल से। 10 साल से ये लगभग तकरीबन इनको 5 से 6 प्रॉब्लम, शुगर की प्रॉब्लम, अस्थमा की प्रॉब्लम, और इसके अलावा इनको और भी काफी सारी लीवर की प्रॉब्लम थी। और आज आपको ये जितनी भी प्रॉब्लम चल रही थी, इससे पहले आपने जम्मू में भी दिखाया हुआ? हर जगह दिखाया, अमृतसर तक आपने दिखाया? उदयपुर गया हूँ, हर जगह घूमा जी। तो वहां से आपको कोई फायदा मिलता था जो आप यूज कर? कोई फायदा नहीं। कोई फायदा नहीं। तो अभी आपने जब ये अस्लीपीज वेलनेस के प्रोडक्ट यूज किए, तो आपको 100 में से कितने % फर्क हो चुका? बड़ा फर्क, काफी फर्क। कितने % फर्क है आपको? मेरे को समझो 100% फर्क। 100 में से 100% फर्क आ गई बात है। और दोस्तों, अगर आप भी इस तरीके का शानदार रिजल्ट लेना चाहते हैं, जिस तरीके का सर का एक चमत्कारी रिजल्ट आ चुका है, आप मान सकते हैं इतनी सारी प्रॉब्लम के ऊपर सबको रिजल्ट मिला है। कुछ हमने प्रोडक्ट इनको रेकमेंड किए थे, लिवोडॉग इनको रेकमेंड किया था, एलर्जी के लिए हमने इनको कोर्स दिया था, इसके अलावा इनको और भी वीकनेस के लिए प्रोडक्ट दिए थे। और आज इनकी जो प्रॉब्लम है, लगभग 100 आउट ऑफ 100% ये ठीक हो चुके हैं। और अभी सर का कोर्स जो रनिंग में, कितने टाइम आपने ये यूज किया? 3 महीने, यानी कि 2.5 से 3 महीने का अभी सर ने यूज किया है, कोर्स किया है। और आज इनकी प्रॉब्लम काफी अच्छे लेवल पे ठीक हो चुकी है। तो अगर आपके अभी प्रोडक्ट चल रहे हैं, तो अगर आपके घर में भी कोई ऐसी दिक्कत परेशानी चल रही है, तो अगर आप भी इन प्रोडक्ट का यूज करेंगे तो 110% आपको भी एक बेहतरीन और एक शानदार रिजल्ट मिल सकता है। तो बाकी मेरी तरफ से विश ऑल दी बेस्ट। आपकी स्क्रीन के ऊपर एक नंबर आ रहा होगा। किसी भी लाइफस्टाइल डिजीज के बारे में अगर आपको जानकारी लेनी है, जैसे सर को रिजल्ट मिला है, इन्होंने भी हमें कॉन्टेक्ट किया था, ऐसे ही आपको एक अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। तो बाकी मेरी तरफ से थैंक यू, विश ऑल दी बेस्ट एंड गुड।